हेलो फ्रेंड, हैप्पी होली। यहाँ पे देख सकते मेरा बेटा खेल रहा है और यहाँ पे उसके पापा सोए हुए हैं और हम जो चिकन बना रहे हैं। तो चिकन किसी को पसंद है वो कमेंट में जाकर कमेंट करे। और यहाँ पे देख सकते हैं हम चिकन बना रहे हैं। मैं देवर चिकन सुबह सुबह लिया थे, इतना सारा लिया है कि इसे आटा ही नहीं, कढ़ाई में पूरा फुल हो गया है। कढ़ाई बना रहे हैं और पहले से ही हम पोहा यहाँ बना के तैयार कर लिए थे। तो यहाँ पे देख सकते हैं पोहा बन गया है और यहाँ पोहा बना के हम ढक के रख दिए थे। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते चिकन में उबाल भी आ गया है। तो चिकन कैसा लगा आप लोगों को कमेंट में बताइएगा। और होली वाले दिन तो सब चिकन बनता है, लेकिन मेरा बेटा भी देखने आया था और देखते देखते चला गिर गया।